देखिए मेरे पास यामाहा कंपनी का FZS वर्जन 3 बाइक है और अब इस बाइक कहाँ से रियर से देखिए डिस्क से काफ़ी ज़्यादा घर का साउंड आ रहा है। साउंड किस प्रॉब्लम से आ रहा है थोड़ा आप लोग यहाँ पे गौर से देखिए। डिस्क पाइट का देखिए यहाँ पे हालात किस तरह से हुए। डिस्क पाइट पे जो ऊपर जो मीटर लगा रहता है लेयर बना रहता है, जो कि यहाँ पे देख रहे कुछ इस प्रकार का डिस्क पैड है। लेकिन यहाँ पे देख रहे जो कुछ इस प्रकार का डिस्क पैड है, देखिए यहाँ पे डिस्क पैड के ऊपर लोहा पर लगा है। इस लोहे के जस्ट पीछे से यहाँ देखिए लेदर लगा रहता है। इतना मोटा लेदर आप यहाँ पे देख रहे हैं और लेदर धीरे धीरे आहिस्ते आहिस्ते करके क्या होता है घिसता है। जब बाइक चलता है ब्रेक दबाते हैं हम लोग, लेदर थोड़ा थोड़ा करके घिसता है। लेदर जब घिस जाता है इसमें जो बाकी बच जाता है वेस्ट, ये लोहा बच जाता है। और यहाँ पे देखिए बिल्कुल लेदर घिस गया और अब ये लोहा से टच कर रहा है। लोहा से टच करते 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 यहाँ पे देखिए डिस्क के ऊपर जो डिस्क प्लेट लगा है, लोहा का भी डिस्क प्लेट लगा रहता है। यहाँ पे देखिए डिस्क प्लेट का आप कंडीशन देख रहे हैं कितना ज़्यादा डिस्क प्लेट घिस गया है और काफ़ी ज़्यादा इससे साउंड आ रहा था। अगर आप लोगों की बाइक में थोड़ा बहुत रियर डिस्क से साउंड आए, तुरंत आप किसी नज़दीकी मैकेनिक से सलाह ले सकते हैं और आप अपने बाइक का डिस्क पैड जो रियर वाला डिस्क पैड है, डिस्क शू है, इसको आप चेंज कर दीजिए। नहीं तो धीरे धीरे आहिस्ते आहिस्ते करके क्या होगा, इनके बाद यहाँ पे डिस्क प्लेट जो है डिस्क प्लेट बिल्कुल घिस जाता, डिस्क प्लेट बराबर खराब हो जाता। उसके बाद अगर बात कर ले यहाँ से तो देखिए डिस्क पैड तो घिस चुका है, बिल्कुल डेड कर गया है। अब हम इस बाइक को डिस्क पैड को नया डालेंगे। उससे पहले अगर कुछ बातें और हम बतला देते हैं आपको। बिल्कुल ये डिस्क पैड अगर घिस जाता, उसके बाद यहाँ पे डिस्क बॉकेट जो लगा है, डिस्क बॉकेट डिस्क प्लेट से टच करने रहता है। उसके बाद ये डिस्क बॉकेट का हाल बिल्कुल बुरा हाल हो जाता है। जैसे कि यहाँ पे डिस्क प्लेट का हालात हो गया है डिस्क पैड घिसने के प्रॉब्लम से। तो आप लोगों की बदला जब ये बाइक आपको इस तरह से रन कर देखिए, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा घिस का साउंड आ रहा है। जब ये आपके भी अगर बाइक में ब्रेक दबाने पे घिस का साउंड आ रहा है, फ्रंट में या चाहे रियर में, आप बाइक का डिस्क पैड को चेंज कर दीजिए। देखिए यहाँ पे यही है बाइक का डिस्क पैड। ये यामाहा का R15 वर्जन 3 बाइक है या फिर वर्जन 2 है, FZS बाइक है। उन सभी बाइक में यही डिस्क पैड प्रॉपर फिट हो जाता है। पर डिस्क पैड नहीं चेंज करेंगे तो होगा क्या, आहिस्ते आहिस्ते करके डिस्क प्लेट बिल्कुल खराब ही हो जाएगा। फिर उसके बाद आपको 1000 से 2000 तक का आपको लॉस लगे, 5000 7000 तक का भी आपको लॉस लग सकता है। अगर ये डिस्क पैड बिल्कुल घिस गया, लोहा भी बिल्कुल घिस गया, फिर ये बॉकेट घिस देगा, तो फिर ये रियर वाला जो है डिस्क कैलिपर असेंबल नया डालना पड़ेगा, डिस्क प्लेट नया डालना पड़ेगा। आपको काफ़ी लॉस लग सकता है, 6000 7000 का लॉस लग सकता है। अगर आपको भी बाइक में डिस्क से साउंड आ रहा है, तुरंत आप डिस्क पैड चेंज कर दीजिए, आपका साउंड प्रॉपर सही हो जाएगा। और इस बाइक का डिस्क पैड किस तरह से हम लोग चेंज करते हैं बिना व्हील को ओपन किए, इस टॉपिक पर हमने एक वीडियो ऑलरेडी बना रखे हैं। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप वीडियो देख सकते हैं। तो तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, वेलकम।